हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मैं। यदि आपको हिचकी आए तो या तो देर तक सांस रोक लो। यदि उससे हिचकी नहीं जाए तो दूसरी ट्रिक है, देर तक सांस रोक के हिचकी ख़त्म होना उसके बाद रेगुलर पानी पीते रहो। या तीसरी, कोई ऐसी बात कह दो उससे जिससे वो शॉक में आ जाए। तो मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ, मुझे हिचकी आ रही है इस समय। अब मैं जैसे हिचकी ख़त्म होगी उसके बाद मैं पानी पीऊँगा। देखते हैं क्या रिजल्ट होता है। देखा दोस्तों, मेरी हिचकी रुक गई। तो प्लीज़ ट्राई करते रहें। थैंक यू और सब्सक्राइब करते रहें चैनल को।